दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही एक अच्छा स्पेशल आपके लिए वीडियो। आप जो कंप्यूटर से देख रहे हो, कंप्यूटर में तरह तरह के जो फैंस होते हैं, बहुत सारे, कईयों में 2 फैन होते हैं, कईयों में 3, कईयों में 4, इस प्रकार से अलग अलग फैंस होते हैं। दोस्तों हर फैन का एक अलग स्पेशल यूज़ होता है। आज मैं आपको पावर सप्लाई जो उसके अंदर जो फैन है उसके बारे में बताऊँगा कि कई बार वो अटक जाता है, जिसकी वजह से आपका कंप्यूटर ऑन नहीं हो पाता, या ऑन हो भी जाता है तो उसके अंदर एक आवाज़ आती है बहुत तेज़, जो आपको उसकी तरफ ध्यान आकर्षित आपका हो जाता है और वो कई बार बंद भी हो जाता है। तो दोस्तों क्या प्रॉब्लम आती है जिसकी वजह से बंद हो जाता है या आवाज़ करता है, तो इस वीडियो के साथ में शुरू से लेकर एंड तक बने रहिए। आज मैं आपको सिर्फ उसकी आवाज़ जो है उस आवाज़ को बंद करना सिखाऊंगा, और उसके अंदर जो स्पिनिंग है वो धीरे हो रही है, उसकी स्पिनिंग तेज़ कैसे करें वो मैं आज आपको बताऊंगा। यदि इससे बड़ा फॉल्ट आता है तो मैं आपको उसको खोल के भी नेक्स्ट जो अपने पास वीडियोज़ आएंगे उसमें आपको मैं खोल के दिखाऊंगा। तो इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कि आपके कंप्यूटर जो उसके अंदर जो आपका कंप्यूटर का जो फ़ैन है उसके अंदर जो आवाज़ है बहुत तेज़ हो रही है और आपसे समझ में नहीं आ रहा है, मैंने जो करके दिखाया वो भी आपको समझ नहीं आया, तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट डालेंगे, जिसके लिए मैं आपके लिए एक स्पेशल और अच्छा वीडियो बनाऊंगा और पूरा का पूरा जो फ़ैन है उस फ़ैन को अंदर तक खोल के सारा का सारा समझाऊंगा। तो अभी तक इस वीडियो के अंदर मैं आपको इतना ही बताने जा रहा हूँ कि इसके अंदर जो आवाज़ है उस आवाज़ को हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, स्पिनिंग कैसे बढ़ा सकते हैं, इसकी जो स्पीड है वो कैसे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं कंप्यूटर की तरफ। तो दोस्तों आप देख रहे हैं अभी ये कंप्यूटर, और इस कंप्यूटर में दोस्तों बैक साइड में देखिए ये पावर सप्लाई है और यहाँ पर दोस्तों फ़ैन है। तो ये अटका हुआ है, तो इसको अपन अभी सही करेंगे। तो दोस्तों इसके लिए आप देखिए मैंने इस कंप्यूटर को बाहर निकाल लिया है। आप देख रहे हैं इसका बैक पोर्शन है ये, और मैंने इसको बाहर कर लिया यहाँ से। और आप देख रहे हैं अंदर की साइड में एक फ़ैन है और एक यहाँ पर पावर सप्लाई में फ़ैन है। इसमें 2 फ़ैन है, कईयों में 3-4 भी आते हैं, लेकिन इसमें दोस्तों 2 फ़ैन का सिस्टम है। तो कोई सा भी फ़ैन अटक जाए, फ़ैन दोस्तों सारे सेम ही आते हैं। तो फ़ैन अटक जाए तो हमें क्या करना चाहिए, बिल्कुल छोटा सा इलाज है जो आप देखेंगे। अभी मैं आपको ये पावर सप्लाई इसको बाहर निकाल के दिखाऊंगा। इस पावर सप्लाई को आप आराम से 4 स्क्रू के माध्यम से बाहर निकाल सकते हैं। ये देखिए ये यहाँ पर 4 स्क्रू हैं, इन चारों स्क्रू को आराम से खोल लीजिए और ये पावर सप्लाई जो है वो बाहर आ जाएगी। थोड़ा सा ध्यान से खोलिए कि ये स्क्रू जो है वो अंदर नहीं गिरे। बाकी आपको अंदर से भी अब तो खोलना ही है, लेकिन कई बार क्या होता है कि पावर सप्लाई खोलते टाइम स्क्रू अंदर गिर जाता है तो पूरी पावर सप्लाई अंदर से खोलनी पड़ती है। तो ऐसा नहीं हो, इसके लिए स्क्रू बिल्कुल से केयरफुली खोल लीजिए। 4 स्क्रू हैं। ये खोलने के बाद देखिए पावर सप्लाई बाहर आ जाती है। आप इसमें कनेक्शन हटाओ तो ठीक है, नहीं हटाओ तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पड़े रहने दो। इसके बाद में आपको ये 4 स्क्रू और खोलने हैं, क्योंकि पावर सप्लाई के अंदर तक अपन जा रहे हैं ना, तो इसके लिए हमें ये 4 स्क्रू ऊपर वाले और खोलने हैं। तो लगभग बनावट जो है लगभग कंप्यूटर में सेम सी आती है पावर सप्लाई की। आजकल कई कंप्यूटर्स ऐसे आ गए जिनमें थोड़ी शेप अलग आ गई, तो कोई दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है। जो फ़ैन होगा वो सेम होगा, फ़ैन की बनावट सेम होगी, फ़ैन की क्वालिटी सेम होगी, बस अलग अलग कंपनियों के अलग अलग है। तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको आराम से खोल लीजिए। ये देखिए मैं इसमें ब्लोअर भी मारूंगा क्योंकि इसमें मिट्टी भी बहुत ज़्यादा थोड़ी चली गई है। अब मुझे ये 4 स्क्रू और खोलने हैं जिससे मैं फ़ैन आउट कर सकूँ। तो देखिए यहाँ से ये मैं अभी बता रहा था कि ध्यान से करना है, बाकी ये तो ऊपर की साइड में है, निकल गया आराम से स्क्रू। बाकी ध्यान से स्क्रू जो है वो खोलिए, थोड़ा फास्ट नहीं। तो यहाँ से 4 स्क्रू हैं आपको खोलने हैं। तो मैंने 2 तो खोल दी हैं, 2 और खोल लेते हैं। बिल्कुल भी वीडियो स्किप मत कीजिए, छोटा ही वीडियो आपके लिए बनाया है ताकि आपको हर चीज़ जो है वो समझ में आ सके। तो नोट स्किपेबल है, आराम से इसको करिए। देखिए ये फ़ैन आ गया। ये फ़ैन दोस्तों सब में सेम होता है, आप ऐसा देखेंगे। पावर सप्लाई में देखिए आपके मदरबोर्ड पर भी फ़ैन है, ऐसा ही है। तो दोस्तों इसमें क्या करना है कि अभी तो नॉइज़ कम करनी है मुझे। तो देखिए ये जो ऊपर वाला पोर्शन है ना, इसको थोड़ा सा हटा दीजिए यहाँ से। ये जो मैंने केप हटाई है इसमें जो पूरी चपड़ी सी लगी हुई है इसके ऊपर, इसको हटा दीजिए। देखिए आपको फ़ैन घूमता हुआ दिखाई दे रहा है, तो इसमें से नॉइज़ आने लग जाती है दोस्तों। तो ये मेरे पास ऑयल है, जो मशीनरी ऑयल है, या आप अपने जो गाड़ी है उस गाड़ी में जो ऑयल डालते हैं तो वो डाल सकते हैं इसके अंदर। तो इसमें ऑयल डाल दीजिए, थोड़ा हल्का हल्का लाइट जो ऑयल है वो मैंने इसमें डाल दिया है। जो मशीन में यूज़ में लेते हैं वो ऑयल है ये, सिलाई मशीन वाला। तो ये देखिए इसके अंदर डालने के बाद में और इसको घुमाते हैं तो ये ऑयल जो है वो इसके बूस्ट जो है उस बूस्ट में पहुंच जाएगा, जिससे कि ये बिल्कुल से स्लो मोशन में चलने लग जाएगा। देखिए अभी थोड़ा टाइट था, अभी थोड़ा स्लो चलने लग गया है। अब इसको आराम से बंद कर दीजिए, जैसे आपने खोला था वैसे इसको वापस बंद कर दीजिए। तो ये यहाँ से बंद हो जाएगा। अब देखिए इसको आप मूव करा के देखिए, आराम से इसमें मूव हो रहा है बिल्कुल से, कोई दिक्कत नहीं होती इसके अंदर।
अब आप देखेंगे आसानी से मूव हो रहा है दोस्तों। फिर भी ये नहीं होता है तो इसको अंदर से और भी खोल सकते हैं हम। जब इसके अंदर नॉइज़ नहीं जाती है तो इसके अंदर से खोल सकते हैं। आप ये करके देखना, यदि फिर भी आपके कंप्यूटर से नॉइज़ नहीं जा रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। मैं आपके लिए एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें मैं इसको पूरा खोल के बताऊंगा अंदर तक, और अंदर तक की स्पीड है वो बिल्कुल से करके दिखाऊंगा। लेकिन मेरे वाले में अभी जो नॉइज़ है वो ख़त्म हो गया है, बिल्कुल से कोई दिक्कत नहीं, इसलिए मैं इसको अभी यहीं बंद कर रहा हूँ। आप वाले में यदि नॉइज़ फिर भी बंद नहीं हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे, उसके लिए मैं स्पेशल वीडियो आपके लिए दोबारा बनाऊँगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हम इसको वापस से बंद कर देते हैं और कंप्यूटर को चलाते हैं। तो दोस्तों ये 4 स्क्रू जो अपने खोले थे वो वापस से लगा दीजिए। 4 4 8 4 3 12 स्क्रू हैं दोस्तों। वापस से लगाने के बाद में ये बिल्कुल से सही हो जाएगा। और इसके बाद में ये जो सिस्टम है, सिस्टम को पूरे को केयरफुली बंद कर दीजिए। जो आपके पास CPU है उस CPU को आसानी से बंद कर दीजिए। इसके अंदर लॉक्स आते हैं, केयरफुली वो लॉक्स जो है वो लगा के और इसको आसानी से बंद करके, और मैं इसके लिए दो स्क्रू जो और हैं इसके वो मैं पीछे की साइड में लगा दूंगा। और ये देखिए बिल्कुल से दोस्तों तैयार हो गया है और बिल्कुल से ओके हो गया है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको आज का मेरा बनाया वीडियो बिल्कुल से पसंद आएगा। मिलते हैं अच्छे वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ रहे। जय श्री श्याम। राधे राधे।